सो हे गाइस व्हाट्स अप, वेलकम बैक टू माय चैनल द रोड बर्नर्स। मैं हूं मयंक और आज की वीडियो में मैं अपनी बाइक का KTM RC390 ये BS4 मॉडल है 2017। तो इसका मैं एग्जॉस्ट चेंज करने वाला हूं। तो इसमें जो मैं आज लगाने वाला हूं वो ये एक्चुअली ऑस्टिन रेसिंग का रेप्लिका है। सो रेप्लिका फर्स्ट कॉपी थर्ड कॉपी जो बोलना है वो बोलो। तो अभी अभी जो इस बाइक में लगा हुआ है वो इसका स्टॉक एग्जॉस्ट है। ये इसका स्टॉक एग्जॉस्ट है एंड इसमें मैंने इसका डीबी किलर निकाला हुआ है जिसकी वजह से थोड़ी सी बेसी साउंड आती थी इसमें। तो मैं एक बार इसका साउंड सुनवा देता हूँ कि अभी ये स्टॉक एग्जॉस्ट विदाउट डीबी किलर कैसा साउंड करता है। तो ये जो इसका साउंड है ये बहुत ज़्यादा लाउड भी नहीं है और बिल्कुल कम भी नहीं है। वो KTM का ऑटो वाला साउंड वैसा भी नहीं है। तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, मतलब इसमें कोई रोकता भी नहीं है, किसी को डिस्टर्ब भी नहीं होता। बट फिर भी मैं ट्राई करने वाला हूँ आज इसका नया एग्जॉस्ट। एग्जॉस्ट लग चुका है अपना। अब मैं आपको सुनाता हूँ उसका साउंड।